राजाराम, मैंने कहता था, जिसका जो कारिय है, वही कारिय उसे करते रहना चाहिए, नहीं तो ये शुद्र भी, एक दिन अपना सर उठाकर हमको ज्ञान पढ़ाएंगे, राजाराम, तुमको असंगत कहेंगे शंबुक, तुमने धर्म की मर्यादा का उलंगन किया है मैंने किसी धर्म की मर्यादा का उलंगन नहीं किया है मैं इकी धर्म को मानता हूँ, वो धर्म है प्रकृतिक धर्म और उसके अनुसार सभी मानव समान है, ना कोई प्रामन है, ना कोई शूद्र है देखा देखा इसकी जीवा कैसी लपलपा रही है बाविश्य में सास्त्र धर्म की शिक्षा देकर तुम राजा राम को ही आवान दोगे रिशी हमें किसी रायसत्ता और व्यवह की लालसा नहीं है हमें तो सिर्फ एक मानों जैसा जीवन वेतीत करना है और फिर बस समात करो तुम्हारे वचन दोग्षिर का पढ़ लिए हमें ही ज्ञान की भाषा सिखाने लगे राम ये प्राधी है और इसे दंड मिलना ही चाहिए नहीं को ऐसे पापियों के कारण हमारे राज्य में आपत्ती आ सकती है आपके धर्म की पाप और पुर्ण की कल्बना से मैं अच्छी तरह परचे थूँ बसारा पाखंड आपने अपने स्वार्त के लिए रचा है और सारी प्रजा को मूर्क बना रहे अपनी वाणी को रोको शम्भुक हम अपने परंपुज गुरू का और अपमान नहीं सह सकते तुमने धर्मोलंगन किया है जिसके कारण हमारे राज्य में एक ब्राम्मन पुत्र के अलपायू में मृत्य हो गई हम अपने राज्य के ब्रामन को और व्यथित नहीं कर सकते शूद्र किन्तु ब्रामन पत्र की मृत्य को कारण मैं कैसे हो सकता हूँ हे राजन बड़ी नम्रता से दो सहास का रहा हूँ आप तनिक अपने मंदर पड़ में ज्छांक कर तो देखें तो आपको पता चलेगा कि आज की और कल की आपकी छवियों में कितना अंतर बड़ा है हे मर्यादा प्रशोतम राजा के अहंकार को कुशन के लिए त्याक कर तो देखो मुझे स्वपने में भी आशर नहीं थी कि देखाओं कि माने वर्द अशरत पुत्र राम का इतना नैतिक पतन हो जाएगा किसी जिमास कह दिया तो आपके सोचने की शक्ती छीन हो गई राजदंड की आज में रिश्यू का वद्ध करने के लिए उद्धिक्त हो गए दोशी मैं नहीं राजा राम अपे तुब रामन पुत्र की मृत्यू के लिए दोशी आप है अपनी विश उगलती जिवा को रोको शंबुक मुझे भैबीत करने की चेश्टा न करो राम जब जब किसी शूत्र ने परमपरागत सामाजिक दास्तां की बेडियां तोड़ने की चेश्टा की तब तब धरमान दोने उसकी हत्या कर दी मुझे मृत्यू का भै नहीं राम एक शंबुक जाएगा तो दूसरा शंबुक निश्चित ही पैता होगा शंबुक मैं राम स्वाभिमान और सतंतरता का लगुजीवन भी तास्ता और अपमान से भरे दिरगायू से कई गुणा सुकर है अब यदि एक भी शब्द तुम्हारे मूख से और निकलाते हैं मैं सत्य हूँ और सत्य की कभी मृत्य नहीं होती तुम्हारे मृत्य नहीं होती जैजेकार करो प्राम्भणों के जाल में फसे श्री रामचंद्र की जैजेकार करो कपट से बाली का वत करने वाले श्री रामचंद्र जी की जैजेकार करो अपनी पत्नी का त्याक करने वाले श्री रामचंद्र की जैजेकार करो महर्शी शंबुक का वत करने वाले राम की जैजे कार करो करो जैजे कार करो ताकि इनके काले कारनावों पर परदा पड़ता रहे करने वाले राम की जैजे कार परदा रहे